Welcome back to our channel, The Informative World. And today, I am given this word problem. I am asked for its solution. So please examine the figure very carefully so that you can understand the solution properly. So over here, two parallel lines are given as L and M. L and M are two parallel lines and they are getting intersected by a transversal over here. We are given the value of one angle as 3x plus 4 degrees and asked for the value of angle 1 and 2. Okay, that means we are asked to find the values of angle 1 and 2 with the help of the value of this angle. So how are we going to do it actually? Just see over here carefully. So you can see that the vertically opposite of this angle is nothing but angle 2. That means the values are same. That means it will also be 3x plus 4 degrees over here. Now, I cannot find the value of angle 2 until and unless I don't get to know the value of angle 1. As the x given over here, all the x are dependent on the value of 1. Okay, all the x are dependent on the value of angle 1. So first we need to find the value of angle 1. So I don't know the value of this angle, so I'm going to take it as x. I have assumed it as x. Now I know that the sum of interior angles, okay, yahan dekh sakte ho interior mein, both the angles are given in the interior over here, right? They are inside, right? So they are interior angles. So we know that interior angles are supplements of each other. That means they sum up to 180 degrees. They are supplementary angles. So I'm going to write that when I'm going to add the value of this angle, yani when I'm going to add the value of 1, which is x for now, with the value of angle 2, which is 3x plus 4 degrees, will give me the sum as 180. Okay, so you can see our equation is formed. हमने equation form कर ली. That x plus 3x plus 4 is equal to 180 degree. That means they will give the sum as 180 degrees. So I am going to solve this equation and like this I will be able to get the value of angle 1. So x plus 3x is 4x plus 4 is equal to 180. So this 4 is getting added. This side it will be subtracted. So here 4x is remaining and over here 176 it will become. Now you can see that 4 is getting multiplied by x over here. So when I'm going to shift it this side, just a second. Yeah, so when I'm going to shift it this side, it will be divided. Okay, so let's divide. 4 ones are 4, 4 fours are 16, 1 remaining 4s are 16. So the value of this x is 44 degrees. So that means the value of angle 1 is 44 degrees. Now, as I told you that the values, all the x's given over here, jitne bhi x's transversal mein diye gaye hain, known x, sare ke sare iski value pe depend the. Okay, they all were dependent on the value of angle 1. So now I know the value of angle 1, which is 44 degrees. So I'm simply going to, how I'm going to find the value of angle 2 now with the help of this one. So you can see ek x diya gaya. I told you that all the x are dependent on the value of angle 1. So now we know the value of x, right? What is x? It is nothing but 44 degrees, right? X tab tak unknown tha jab tak ki hame angle 1 ki value nahi di gayi thi, right? But jab hame angle 1 ki value pata hai to hame is x ka pata bhi hai. What is this x? This x is nothing but 44 degrees. So 3x yani 3 multiplied by x yani 3 multiplied by x, x is nothing but 44 plus 4. Now on solving this we will get the value of angle 2. So 3 into 44 or 44 into 3, 44 into 3 is nothing but 132, and 132 plus 4 is 136. So 136 degrees is the value of angle 2, and the vertically opposite angle to it, it will also be 136 degrees. Now this x2 was dependent on the value of angle 1.
दिस इज़ द वर्टिकली ऑपोजिट ऑफ इट, राइट। तो इस एंगल वन की वैल्यू जो है, अगर वो 44 डिग्रीज है, तो इसकी भी हो गई 44 डिग्रीज। ओके, नाउ लेट्स डू सम मेंटल मैथ क्वेश्चन विच विल हेल्प यू मोर अंडरस्टैंड द कंसेप्ट। सो दिस इज़ आवर नेक्स्ट मेंटल मैथ। अच्छा, ये एक मेंटल मैथ वाली प्रॉब्लम है। ओके, दिस इज़ आवर नेक्स्ट प्रॉब्लम। सो द मेजर ऑफ एन एंगल इज़ ट्वाइस इट्स कॉम्प्लीमेंट। वॉट इज़ द मेजर ऑफ द एंगल, यानी द मेजर ऑफ एन एंगल, एक एंगल है जिसका मेजर उसके कॉम्प्लीमेंट से 2 टाइम्स ज़्यादा है। सो उस एंगल का कितना मेजर है, क्या मेजर है उस एंगल का। सो दे आर आस्किंग अबाउट द मेजर ऑफ दैट एंगल हुज मेजर इज ट्वाइस इट्स कॉम्प्लीमेंट, यानी उसके कॉम्प्लीमेंट के मेजर से 2 टाइम्स ज़्यादा है, उस एंगल का मेजर मांग रहे हैं। हाउ आर वी गोइंग टू डू इट, जस्ट सी ओ भैया। एक चीज़ मुझे तो यहाँ देख के समझ आ गई, कॉम्प्लीमेंट दिया गया है, कॉम्प्लीमेंट यानी ये चीज़ तो देख के समझ आ कि वो दोनों कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हैं, बिकॉज दे विल सम अप टू 90 डिग्रीज, राइट। यहाँ कॉम्प्लीमेंट दिया गया, दैट मीन्स दे आर यहाँ कॉम्प्लीमेंट दिया, दैट मीन्स दे आर कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स एंड दे विल सम अप टू 90 डिग्रीज, ठीक है। सो दे आर कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स, राइट। सो वेन एवर वी आर गोइंग टू ऐड दैम, दे विल सम अप टू 90 डिग्रीज, ठीक है। इतना मैंने समझ लिया है। नाउ दे हैव गिवेन दैट द मेजर ऑफ द एंगल इज ट्वाइस इज कॉम्प्लीमेंट, यानी उसका जो भी कॉम्प्लीमेंट है उसे 2 टाइम्स ज़्यादा, यानी 2 into द मेजर ऑफ इट्स कॉम्प्लीमेंट विच इज़ अननोन टू अस। सो फॉर नाउ अननोन टू अस, इट इज़ अननोन टू अस, राइट। फॉर नाउ इट इज़ अननोन टू अस, सो वी हैव टेकन इट एज एस, डैट मीन्स 2 into x, यू कैन राइट इट एज 2x। नाउ द कॉम्प्लीमेंट ऑफ दैट एंगल इज अननोन टू अस, so let's assume it is x. You can see the equation is formed, x plus 2x is equal to 90 degree. हमने equation बहुत ही easily form कर ली है, ठीक है। Now when I'm going to solve this equation, I will get its complement, ठीक है, उसकी मुझे complement मिल जाएगी, ठीक है। Let's solve it. So 2x plus 1x is 3x, 90. So this इट इज़ गेटिंग मल्टीप्लाइड बाई एक्स, यहाँ जाके ये डिवाइड होगा, 3 1 3, 30 90, तो 30 डिग्रीज था उसका कॉम्प्लीमेंट। अब 2 टाइम्स ज़्यादा यानी इंटू 2 2 0 0, 2 3 6, 60, द मेजर ऑफ दैट एंगल इज 60, उसका कॉम्प्लीमेंट क्या है, उसका कॉम्प्लीमेंट है 30 डिग्रीज, और उसका और वो एंगल का मेजर क्या है जिस एंगल का हमसे पूछा गया था, इसको 2 टाइम ज़्यादा था, हमने 2 मल्टीप्लाई कर दिया, राइट। तो दैट एंगल इज 60 डिग्रीज, समझ गए। एक और वे में सॉल्व कर सकते हैं इसको, 2 वेज हैं सॉल्व करने के, और भी बहुत सारे वेज होंगे, बट राइट नाउ आई केम अक्रॉस 2 वेज ओनली, सो आई एम टेलिंग यू बोथ द वेज। विच एवर वे सीम्स ईजियर टू यू, यू कैन सॉल्व इट इन दैट वे। ओके, सो exactly, now I'm going to show you the another way in which you can solve it more easily. So you can find the value of that angle directly, usko directly find kar sakte ho is way se. Kaise, abhi hame nahi pata hai, right, to humne usko x le liya. Now how are you going to find it, ek equation banegi of course iske liye ki 2 into x minus 90 is equal to the value, theek hai। You can write it here, this side, it doesn't matter, ठीक है। So x is equals to 2x minus 90. अब इस equation का मतलब समझते हैं, equation है क्या। मुझे पता है कि मैं complement कैसे निकालूंगी, किसी भी angle का complement मैं subtract करके निकालूंगी, right? 90 से subtract करके निकालूंगी। किससे subtract करके complement निकालूंगी, मैं 90 से subtract करके complement निकालूंगी। तो जब ये angle 90 से subtract होगा तो मुझे इसका complement मिलेगा। मुझे पता है कि इसका जो कॉम्प्लीमेंट है, ठीक है, इसका जो कॉम्प्लीमेंट है वो ये, ठीक है, ये वाला जो एंगल है इसके कॉम्प्लीमेंट से 2 टाइम्स ज़्यादा है, तो यहाँ 2 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, समझ में आया, ठीक है। तो इसका कॉम्प्लीमेंट कैसे निकलेगा, 90 से सब्ट्रैक्ट होकर निकलेगा, राइट।
जब ये 90 से ये जो एंगल है, जैसे हमने एंगल का पता लगा लिया था 60 जो है, हम इसका कॉम्प्लीमेंट कैसे फाइंड करेंगे? 90 से सब्ट्रैक्ट करके पता लगाएंगे ना, यू कैन सी राइट. सो वी हैव फॉर्मड एन इक्वेशन, दिस एक्स माइनस 90 इज नथिंग, बट वेन दिस एक्स यानी जो 60 है, आई नो द वैल्यू, आई विल टेल यू हाउ यू कैन फाइंड इट डायरेक्टली. ठीक है, ये जो 60 है, जब ये 90 से सब्ट्रैक्ट होगा, ठीक है, तब मुझे इसका कॉम्प्लीमेंट मिलेगा विच इज़ 30. नाउ 2 × 2 किसके लिए स्टैंड कर रहा है? आई नो इट इज़ 2 times मोर देन इट्स कॉम्प्लीमेंट, इसका कॉम्प्लीमेंट है 30. सो वेन आई एम गोइंग टू मल्टीप्लाई इट बाई 2, आई विल गेट द वैल्यू ऑफ एक्स, ऑफ दिस एक्स विच इज 60. ये है इसका एक्चुअल में मीनिंग. सो नाउ लेट्स सॉल्व दिस इक्वेशन. ठीक है, सो लेट्स डू इट. सो 2 × 1x इज 2x माइनस 2 × 90 इज 180. ये जो 2 है ये यहाँ 180 के साथ सब्ट्रैक्शन में है, तो जब मैं इसको दैट साइड मूव करूँगी तो ये एडिशन में हो जाएगा. 2x प्लस 1x इज 3x एंड हेयर ओनली 180 इज रिमेनिंग. सो इट इज़ गेटिंग, दिस 3 इज गेटिंग मल्टीप्लाइड बाय एक्स ओवर हेयर. सो दिस साइड इट विल बी गेटिंग डिवाइडेड बाय 180. 3 × 1 = 3, 6 = 18. 60 degrees, यू कैन सी 60 degrees इज द वैल्यू ऑफ रेक्टेंगल. हमने डायरेक्टली फाइंड कर लिया, हमने डायरेक्टली ही उसकी वैल्यू फाइंड कर ली. अरे यार, विजिबल था कि नहीं था? ओके, अब विजिबल है, चलो कोई बात नहीं. यू कैन सी, यू कैन टेक अ स्क्रीन शॉट. ओके, सो दिस इज आवर नेक्स्ट प्रॉब्लम. वॉट इज द मेजर ऑफ दैट एंगल हुज सप्लीमेंट इज 102 degrees? ठीक है, वी आर आस्क्ड फॉर द सप्लीमेंट ऑफ द एंगल हुज मेजर इज 102 degrees. ठीक है, यानी एक एंगल है जिसका सप्लीमेंट मुझे दिया गया है एज 102 degrees. नाउ आई एम सपोज टू फाइंड इट्स मेजर, इट्स वैल्यू. ओके, सो आई एम, हाउ एम आई गोइंग टू डू इट? ऑफकोर्स यहाँ सप्लीमेंट फाइंड करना है, सो वी सब्ट्रैक्ट फ्रॉम 180, राइट? वी सब्ट्रैक्ट द पर्टिक्युलर मेजर, द मेजर ऑफ द सप्लीमेंट फ्रॉम 180 एंड देन वी गेट द मेजर, राइट? यू कैन इवन एक तो डायरेक्टली सब्ट्रैक्ट कर दो, या तो डायरेक्टली सब्ट्रैक्ट कर दो, या तो यू कैन फॉर्म एन इक्वेशन दैट विल बी मोर बेटर, दैट एक्स एक्स प्लस 102 इज इक्वल टू 180. यानी जब मैं उसकी वैल्यू जो मुझे दिया गया, जिसका सप्लीमेंट एज 102 degree दिया गया, जब मैं उसकी वैल्यू को 102 degree से ऐड करूँगी तो मुझे एज अ सम 180 मिलेगा. ठीक है, वॉट एवर वे इज ईजियर. ओके, यू कैन डू इट इन दैट वे. इधर यू फॉर्म एन इक्वेशन लाइक दिस, यू कैन डायरेक्टली सब्ट्रैक्ट, दैट्स अप टू यू, राइट? सप्लीमेंट यानी दे आर समिंग अप टू 180 degree, दे आर सप्लीमेंट्री एंगल्स. ये चीज़ इसको पढ़ के साफ है, तो यही होगा इधर. सो माइनस 102 हो जाएगा, तो ये बन जाएगा वॉट एग्जैक्टली? ये बन जाएगा 7, ये 8 बन जाएगा. 78 degrees इज द वैल्यू. यू कैन ऐड दैम अप इन ऑर्डर टू वेरीफाई. सेम चीज़ दिया गया था कि वॉट इज द मेजर ऑफ दैट एंगल हुज कॉम्प्लीमेंट इज 35 degrees. कॉम्प्लीमेंट बोले तो वो दोनों कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हैं एंड दे आर समिंग अप टू 90 degrees. सो वी आर सिंपली गोइंग टू सब्ट्रैक्ट फ्रॉम 90 इन ऑर्डर टू फाइंड इट्स कॉम्प्लीमेंट. ठीक है, इन ऑर्डर टू फाइंड इट्स मेजर, वी आर सिंपली गोइंग टू सब्ट्रैक्ट इट फ्रॉम वॉट एग्जैक्टली? वी आर सिंपली गोइंग टू सब्ट्रैक्ट इट फ्रॉम 90. सप्लीमेंट फाइंड करना था, 180 से सब्ट्रैक्ट कर दिया. इस बार मुझको कॉम्प्लीमेंट फाइंड करना है, तो 90 सब्ट्रैक्ट होगा. सो द कॉम्प्लीमेंट इज 55 degrees, मतलब मेजर ऑफ दैट एंगल इज 55 degrees. ओके, वी कैन से कॉम्प्लीमेंट 35 degrees का कॉम्प्लीमेंट कौन है? 55 degrees. 55 degrees का कॉम्प्लीमेंट कौन है? 35 degrees. सो वैन यू आर गोइंग टू एड दैम अप, यू विल गेट द सम एज 90 degrees. लास्ट क्वेश्चन दिया गया है कि वेन टू पैरेलल लाइंस आर कट बाय अ ट्रांसवर्सल. ठीक है,
टू पैरेलल लाइंस, देखो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग वर्क करो, टू पैरेलल लाइंस दी गई तो पहले हम लाइन बना देंगे, ठीक है, टू दो पैरेलल लाइंस हैं, टू पैरेलल लाइंस हैं, ठीक है, से दिस लाइन इज बी एंड दिस लाइन इज वाई एंड दे आर इंटरसेक्टेड बाय अ ट्रांसवर्सल, लेट्स टेक इट एज एन, सो टू पैरेलल लाइंस बी एंड वाई आर इंटरसेक्टेड बाय अ ट्रांसवर्सल कॉल्ड एन. नाउ लेट्स रीड अहेड. वन ऑफ द इंटीरियर एंगल इज 63 डिग्रीज, ठीक है, एक इंटीरियर यहाँ ले लो, यहाँ ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो मैं यहाँ ले लेती हूँ, ठीक है. तो एक इंटीरियर एंगल मुझे दिया गया है 63 डिग्रीज, एंड वॉट इज द मेजर ऑफ द अदर इंटीरियर एंगल ऑन द सेम साइड ऑफ द ट्रांसवर्सल. ऐसा नहीं कि यहाँ का दे रहे फिर यहाँ का करो, नहीं, ये अल्टरनेट हो जाएंगे ना, फिर तो वैल्यू सेम हो जाएगी. मुझे पूछा गया है कि सेम साइड वाले इंटीरियर एंगल की, तो दिस साइड, तो इसकी वैल्यू अननोन है. आई हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ दिस एंगल, सो व्हाट आई एम गोइंग टू डू, आई एम गोइंग टू फॉर्म एन इक्वेशन. एक्चुअली वी ऑल नो दैट इंटीरियर एंगल्स आर सप्लीमेंट्स ऑफ ईच अदर, दैट मीन्स दे सम अप टू 180 डिग्री, राइट. इंटीरियर एंगल्स आर नथिंग बट सप्लीमेंट्स ऑफ ईच अदर समिंग अप टू 180 डिग्रीज, ठीक है. अब मुझे क्या करना है, इनडायरेक्टली मुझे, मतलब डायरेक्टली मुझे इसका सप्लीमेंट ही फाइंड करना है, राइट, इसका सप्लीमेंट ही फाइंड करना है. तो मैं कैसे फाइंड करूँगी इसका सप्लीमेंट, एग्जैक्टली आई एम गोइंग टू सब्ट्रैक्ट इट फ्रॉम 180 डिग्रीज. यू कैन फॉर्म एन इक्वेशन और यू यू शुड फॉर्म एन इक्वेशन एक्चुअली. एक्स प्लस 63 इज इक्वल टू 180, ठीक है. दिस साइड मूव कर दो इसको, सब्ट्रैक्शन में हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट ही करना है बिकॉज वी हैव टू फाइंड द सप्लीमेंट ऑफ इट. सप्लीमेंट कैसे फाइंड करते हैं, सब्ट्रैक्ट करके 117 डिग्रीज. तो ये क्या है, दिस एक्स इज 117 डिग्रीज. टू चेक एट देम अप इफ यू गेट द आंसर इज 180 डिग्रीज, द आंसर इज एब्सोल्यूटली करेक्ट. ओके, यू कैन वेरीफाई इट ऑल्सो इफ यू वॉन्ट. ओके, सो ओनली दिस मच फॉर टूडे, थैंक यू, बाय बाय.